Hello everyone, so today we are going to discuss few examples from NCERT part on the basis of average atomic mass. As you know, in the previous lecture we have already discussed the concept of average nuclear mass with the best example of chlorine. Now the next one is from NCERT exercise part, exercise 13.2. Three stable isotopes of neon, Ne20, Ne21 and Ne22 have respective abundances of 90.51%, 0.27% and 9.22%. The atomic masses of three isotopes are 19.99 AMU, 20.99 AMU and 21.99 AMU respectively. Calculate average atomic mass. So we have given for the neon 20, neon 21 and neon 22, average abundances we have given 90.51% for the neon 20, 0.20 for neon 21 and 9.22 for neon 22. So we have N1 is equal to 90.51%, N2 is equal to 0.27% and N3 is equal to 9.22%. Then we have also given atomic masses of three isotopes. So M1 is equal to, for the first neon 20, 19.99 AMU, then M2 which is equal to 20.99 AMU atomic mass unit, and M3 is equal to 21.99 AMU. Now we have to calculate average atomic mass. So average atomic mass for the neon, which is equal to N1N1 plus N2N2 plus N3N3. Here we have given three isotopes, so we have used formula for the three isotopes M1, M2 and M3. Then upon N1 plus N2 plus N3, which is equal to 100%. So M1, first ka mass hume given hai 90.99 into N1, kitne percentage, 90.51 plus M2, 20.99 into 0.27 plus M3, 21.99 into 9.22% whole divided by N1 plus N2 plus N3, which is equal to 100%. Now multiplication of 19.99 into 90.57. So we have 1736.89 plus for second one 5.61 plus last one 202.75 by 1. So final one 1945.31 by 100, which is equal to 19.45 AMU average atomic mass for the neon. So this one is our final answer for the exercise 13.2. Now the next one, exercise 13.11, obtain approximately the ratio of nuclear radii of AU79197 and AG47107. Also obtain ratio of nuclear density. अब यहाँ पे हमें दो अलग अलग एलिमेंट्स के लिए फर्स्ट कैलकुलेट करना है न्यूक्लियर रेडाई का रेशियो, इन द नेक्स्ट वन ऑप्टेन रेशियो ऑफ न्यूक्लियर डेंसिटी, न्यूक्लियर डेंसिटी का भी रेशियो कैलकुलेट करना है. दोनों इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है. हमें यहाँ पे दोनों एलिमेंट्स, एयू मीन्स गोल्ड गिवन है और एजी मीन्स सिल्वर, गोल्ड एंड सिल्वर के लिए रेडियस का, एटोमिक रेडियस का रेशियो फाइंड आउट करना है. सो फॉर द एटोमिक रेडियस
we have formula R is equal to R naught A raised to 1 third. So R is directly proportional to A raised to 1 third. Now R for the AU, R for the AG, gold upon silver, which is equal to A raised to 1 third. A means atomic mass number. Atomic mass number for the gold is given as 197, for the silver 107. So 197 upon 107 raised to 1 third, which is equal to 1.23. So this one is our final answer. Now also obtain the ratio of nuclear density. Of nuclear density जो हमने लास्ट लेक्चर के अंदर जो कंसेप्ट देखा था न्यूक्लियर डेंसिटी के लिए, फर्स्ट ऑफ ऑल न्यूक्लियर डेंसिटी इट मीन्स मास अपॉन वॉल्यूम. अब किसी भी एलिमेंट के लिए उसका टोटल मास ऑफ द न्यूक्लियस मतलब कितना होगा, जितने उसके न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियॉन्स होंगे. न्यूक्लियॉन का कंसेप्ट हमने फर्स्ट लेक्चर में देखा था. न्यूक्लियॉन्स मीन्स जो पार्टिकल्स न्यूक्लियस के अंदर होंगे, और न्यूक्लियस के अंदर रहने वाले पार्टिकल्स इट मीन्स प्रोटोन प्लस न्यूट्रॉन. सो न्यूट्रॉन प्लस प्रोटोन इस दोनों क्वांटिटी के लिए हमारे पास 197 के एटॉमिक मास नंबर होता है. सो अब हमें कैलकुलेट करना है ऑब्टेन रेशियो ऑफ न्यूक्लियर डेंसिटी. अब हमारे पास मास ऑफ न्यूक्लियस विच इज इक्वल टू एम इंटू ए. सपोज एक न्यूक्लियॉन का मास कौन एम. सो हमारे पास एटॉमिक मास नंबर मतलब कैपिटल ए जितने न्यूक्लियॉन्स होंगे तो टोटल मास कितना होगा एम इंटू ए. नाउ वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस ये प्रूफ हमने ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में कंप्लीट भी किया था 4/3 पाई आर क्यू, वेयर कैपिटल आर इज रेडियस ऑफ द न्यूक्लियस. नाउ वी हैव R is equal to R naught A raised to 1 third. So volume is equal to 4/3 pi R naught A raised to 1 third cube. So 4/3 pi R naught cube into A. Now nuclear density rho is equal to mass upon volume. So m into a upon 4/3 pi r naught cube into a. So rho is equal to 3m upon 4 pi r naught cube. अब ये फॉर्मूला डेंसिटी के लिए जो हमने प्रूव किया इसका इस न्यूमेरिकल के साथ क्या रिलेशन होगा, बिकॉज वी हैव गिवन टू डिफरेंट एलिमेंट्स. अब दोनों एलिमेंट्स के लिए हमें रेशियो फाइंड आउट कर रहे हैं न्यूक्लियर डेंसिटी का, बट दोनों एलिमेंट्स में डिफरेंस क्या होगा, एटॉमिक नंबर एंड एटॉमिक मास नंबर. और यहां पे डेंसिटी में ना एटॉमिक मास नंबर गिवन है ना एटॉमिक नंबर. सो डेंसिटी ऑफ न्यूक्लियस इज इंडिपेंडेंट ऑफ एटॉमिक मास नंबर. इट मीन्स दोनों के लिए हमारे पास रेशियो ए यू अपॉन ए जी इज इक्वल टू 1 होगा कॉन्स्टेंट. सो ये कंसेप्ट इंपॉर्टेंट था, इसीलिए हमने ये अगेन प्रूव किया कि न्यूक्लियर डेंसिटी ना तो एटॉमिक नंबर पे डिपेंड करेगी ना एटॉमिक मास नंबर पे. सो दिस वन इज अ प्रूफ फॉर दिस न्यूमेरिकल एक्सरसाइज 13.21. From relation R is equal to R naught A raised to 1 third, so that nuclear density is nearly constant. It means independent of A. और ये हमने इसी formula से prove किया. So अगर nuclear density capital A, it means mass number से independent होगी, तो हमारे पास कोई भी element होगा उस element के लिए main difference क्या होगा, atomic number and atomic mass number. So इस formula में एटॉमिक मास नंबर और एटॉमिक नंबर दोनों से इंडिपेंडेंट होगा न्यूक्लियर डेंसिटी. देयरफॉर हमारे पास न्यूक्लियर डेंसिटी कोई भी एलिमेंट के लिए कांस्टेंट वैल्यू होगी. सो रेशियो हमारा कितना आ जाएगा 1. सो एक्सरसाइज 13.11 सेकेंड आंसर फॉर द न्यूक्लियर डेंसिटी
रेशियो ऑफ AU एंड रेशियो ऑफ AC कितना आएगा, ये 1। और रेडियस के लिए हमारे पास रिलेशन होगा और रेशियो हमने फाइंड आउट किया 1.23 और ये 13.21, जिसके लिए हमने प्रीवियस लेक्चर में ऑलरेडी प्रूफ कंप्लीट किया था और ये फॉर्मूला डिराइव किया था। सेम फॉर्मूला आपको इसी क्वेश्चन के अंदर भी डिराइव करना है विथ प्रॉपर स्टेटमेंट। सो टेक अ स्क्रीनशॉट, देन वी विल स्टार्ट न्यू एग्जांपल्स। So now the next one is exercise 13.20. Calculate the height of potential barrier for a head-on collision of two deuterons, where R is given as 2 Fermi. Now we have to calculate potential barrier when two deuterons, it means 1H2 deuterons ke head-on collision ke time pe hume potential barrier calculate karna hai. So it means we have टू पार्टिकल, मतलब दोनों ड्यूटेरॉन पार्टिकल हमने यहां पर रखे, दोनों का हेड ऑन कोलिशन। इट मींस कि हमें पोटेंशियल बैरियर कैलकुलेट करना है। पोटेंशियल बैरियर इट मींस कि पोटेंशियल एनर्जी हमें उस मोमेंट पे कैलकुलेट करनी है, बिकॉज एक साथ दोनों पार्टिकल एक काइनेटिक एनर्जी लेके आएंगे और एक मोमेंट पे वो हेड ऑन कोलिशन करेंगे, उस मोमेंट पे काइनेटिक एनर्जी का टोटल कन्वर्जन हो जाएगा पोटेंशियल एनर्जी में। सो वी हैव टू कैलकुलेट पोटेंशियल एनर्जी फॉर द टू चार्ज पार्टिकल्स, एंड चार्ज पार्टिकल के लिए हमें फर्स्ट एंड सेकेंड चैप्टर में फॉर्मूला स्टडी किया था पोटेंशियल एनर्जी के लिए। व्हेन टू पार्टिकल्स आर एट अ पर्टिकुलर डिस्टेंस, देन वी हैव पोटेंशियल एनर्जी फॉर दैट चार्ज पार्टिकल इज यू इज इक्वल टू के क्यू वन Q2 by R. So यहां पे हमें R is given as radius of deuteron nucleus. So ये यहां पे एक R और ये एक R होगा यहां से, मतलब दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, दोनों पार्टिकल के बीच का डिस्टेंस होगा twice R. So ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट इस न्यूमेरिकल के लिए, दोनों पार्टिकल के बीच का डिस्टेंस हो जाएगा 2R. Then we have given charge for the 1H2 and 1H2, it means दोनों हाइड्रोजन के ही आइसोटोप होंगे और हाइड्रोजन के लिए हमने माना था कि वो चार्ज ऑफ प्रोटोन होगा, मतलब Q1 Q2 को हम डायरेक्टली लिखेंगे K इंटू ई स्क्वेयर अपॉन डिस्टेंस होगा 2R. So basic formula K Q1 Q2 upon R, और इसी formula से simply आपको ये डिस्टेंस, मतलब जो रेडियस गिवन है उसी रेडियस का आपको ये वाला कंसेप्ट समझना होगा कि दोनों पार्टिकल के बीच का डिस्टेंस कितना होगा। सो डायरेक्टली हम 2R मेंस रेडियस कैलकुलेट कर सकते हैं, डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकते हैं, देन चार्ज। अब चार्ज की बात करेंगे तो दोनों हाइड्रोजन के ही आइसोटोप पर, और हाइड्रोजन के लिए हमने माना था कि हाइड्रोजन का चार्ज इट मीन्स चार्ज ऑफ अ प्रोटोन, और प्रोटोन का चार्ज मतलब ई, व्हेन ई इज इक्वल टू 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम। सो डायरेक्टली वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, के मींस 9 × 10⁻¹⁹ इंटू ई स्क्वायर 1.6 × 10⁻¹⁹ स्क्वायर अपॉन 2 इंटू आर मींस 2 फर्मी, 2 × 10⁻¹⁹। अब इसी पोटेंशियल बैरियर को हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करेंगे, सो डिवाइडेड बाय अगेन 1.6 × 10⁻¹⁹ कन्वर्स इनटू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सो वी हैव फाइनल आंसर यू इज इक्वल टू 360 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सो ये हमारा फाइनल आंसर। सिर्फ कंसेप्ट याद रखना है, यहाँ पे हमें हेड ऑन कोलिजन दिया है, हेड ऑन कोलिजन मतलब हेड टू हेड कोलाइड होंगे कौन से पार्टिकल्स के लिए, दोनों ड्यूटेरियन हमें दिए हैं 1H2 1H2, जब हेड ऑन कोलिजन होगा तब दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, तब दोनों के बीच का डिस्टेंस हो जाएगा ये एक R रेडियस और ये एक R रेडियस, मतलब 2R डिस्टेंस, और R हमें गिवन है क्वेश्चन में 2 फर्मी, 2 × 10⁻¹⁹ मीटर।
So the final answer is 360 kilo electron volt. Now the next one is example 13.1. This one is also important example. Average atomic mass of Fe 56 is 55.85 U, and atomic mass number is given as 56. Obtain nuclear density. अब इस एग्जाम्पल में हमें न्यूक्लियर डेंसिटी कैलकुलेट करनी है और न्यूक्लियर डेंसिटी का बेसिक फॉर्मूला होगा रो इज इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम और हमें इस फॉर्मूला में मास एंड वॉल्यूम दोनों क्वांटिटी हमारे लिए अननोन होंगी. सो सबसे पहले हम मास कैलकुलेट करेंगे देन वॉल्यूम. अब एक और इम्पोर्टेंट चीज यहाँ पे मास कैलकुलेट करेंगे हमारे पास जो न्यूक्लियस का मास होगा वो मास कितना हो सकता है बिकॉज हमें यहाँ पे एवरेज एटॉमिक मास इज गिवन एज 55.85 U बट हमें एक न्यूक्लियर का मास पता है 1 U विच इज इक्वल टू 1.60539 इंटू 10^-27 kg. सो इसी को कन्वर्ट करेंगे सो मास इज इक्वल टू 55.85 इंटू 1.60539 इंटू 10^-27 kg. सो ये कैलकुलेशन में हम यूज करेंगे. देन वी हैव गिवन ए इज इक्वल टू 56. नाउ आर नॉट वी हैव गिवन आर नॉट इन द प्रीवियस एग्जाम्पल इन द प्रीवियस लेक्चर 1.2 पर मीटर विच इज इक्वल टू 1.2 इंटू 10^-15 मीटर. Then we can easily calculate R, which is equal to R naught A raised to 1/3. Now R naught means 1.2 into 10^-15 into A raised to 1/3. It means 56 raised to 1/3. So we have R is equal to 4.59 into 10^-15 meter. R here mass. Now radius हमें मिल गया. इसी radius का use करके हम volume calculate करेंगे. Volume is equal to 4/3 pi R³. So 4/3 into 3.14 into R³ 4.59 into 10^-15 raised to 3. So we have volume V is equal to 4.05 into 10^-43 meter cube. Now we can easily calculate nuclear density. Nuclear density for Fe is equal to mass upon volume. So mass we have 55.85 into 1.660539 into 10^-27 upon volume 4.05 into 10^-43. So we have final answer 22.89 into 10^-16, which is equal to 2.28 into 10^-17 kilogram per meter cube. Rounding off करेंगे तो ये 2.29. So this one is our final answer for density of iron. अब जैसे हमने last previous lecture में न्यूक्लियर डेंसिटी का कंसेप्ट देखा था उसमें भी हमने किसी भी एक न्यूक्लियस के लिए फाइनल डेंसिटी का यही फॉर्मूला प्रूव भी किया था. फॉर एग्जाम्पल हमने डायरेक्ट जो फॉर्मूला यूज किया था रो इज इक्वल टू 3m अपॉन 4πR³. इसी फॉर्मूला में आप डायरेक्ट भी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे m मीन्स मास ऑफ 1 न्यूक्लियॉन आर नॉट 1.2 फॉर मी. इसी फॉर्मूला के अंदर अगर आप डायरेक्टली यही वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे फिर भी आपको यही आंसर मिलेगा. सो इस दोनों कंसेप्ट से ये चीज क्लियर होगी किसी भी एलिमेंट के
न्यूक्लियस के लिए न्यूक्लियर डेंसिटी उसकी ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहेगी। सो जो आंसर आपको इसी Fe एलिमेंट के लिए मिला, सेम आंसर आपको किसी भी एलिमेंट के साथ मिल सकता है। सो यहां से ये चीज प्रूव होगी। सो अब एनसीईआरटी से इतने एग्जांपल्स जो हमने ऑलरेडी कंसेप्ट देखे, उस कंसेप्ट के सारे एग्जांपल्स हमने कंप्लीट किए। अब नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, एक बेसिक कंसेप्ट है और जो थियरी आपको मे बी एग्जाम में 2 और 3 मार्क्स में आ सकती है। सो टेक अ स्क्रीनशॉट एंड वी सी इन द नेक्स्ट लेक्चर।